एक छोटी सी बिल्ली मिमी बचपन से सपना देखती थी रैंप पर चलने का। सब उस पर हंसते थे, बिल्ली और मॉडलिंग, पर मिमी ने हार नहीं मानी। उसने दिन रात मिरर के सामने प्रैक्टिस की। जब फैशन शो का दिन आया, सब मॉडलों के बीच मिमी ने अपने चमकदार बाल और कॉन्फिडेंट अदाओं से सबका दिल जीत लिया। जज ने कहा, ये तो सबसे अलग है। मिमी ने साबित कर दिया कि सपने देखने का हक सबको है, छोटे हो या बड़ाई। उस दिन से सब उसे सुपर मॉडल मिमी कहकर पुकारने लगे।